अभी अभी एक और बड़ी खबर सामने आई है। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का निधन हुआ। जानकारों की माने तो राजधानी दिल्ली में वो एम्स अस्पताल में भर्ती थे, जहां उनका इलाज चल रहा था और बीमारी से जूझते हुए वाजपेयी जी ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया हमेशा हमेशा के लिए, जिसकी वजह से पूरे देश में शोक की लहर दौड़ पड़ी है। जी हाँ, 92 से 93 की उम्र में वाजपेयी जी का तबीयत काफी बिगड़ गया था, जिसकी वजह से आखिरकार उन्होंने अंतिम सांसें एम्स के अस्पताल में ही ली। ये अब तक खबर आई है, तो वहीं आपको ये भी बता दें, अटल बिहारी वाजपेयी जो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री होने के साथ साथ एक ऐसे नेता रहे जिन्हें हमेशा से भारत के राजनीतिक में याद किया जाएगा। जी हाँ, अटल बिहारी वाजपेयी जिन्होंने भारत को विकसित करने में, भारत को आगे लेकर जाने में एक बड़ा योगदान दिया था। उस अटल बिहारी वाजपेयी के साथ रिश्ता बॉलीवुड के मेगा स्टार अमिताभ बच्चन का भी बेहद खास था। ये शायद ही आप जानते हो, लेकिन मेगा स्टार अमिताभ बच्चन भी अटल के निधन पे खूब रोए हो, ये कहना गलत नहीं है, जो कि सदमे में आकर काफी कुछ कह बैठे थे जब अटल की तबीयत खराब होने की खबरें उन्हें मिली थी। रूह कांप उठेगी ये सुनकर कि अटल बिहारी वाजपेयी के निधन से पहले ही अमिताभ बच्चन ने बेहद ही शोक का कुल बात कही थी। अमिताभ बच्चन ने लिखा था, जिंदगी के शोर राजनीति की आपाधापी, रिश्ते नातों की गलियों और क्या खोया क्या पाया के बाजरों से आगे, सोच के राते पर कहीं एक ऐसा नुकड़ आता है जहां पहुंचकर इंसान एकाकी हो जाता है, तब जग उठाता है कवि। ये कहते हुए अटल के कविता लेखन के बारे में अमिताभ बच्चन खूब तारीफ भी कही थी और दुख व्यक्त भी किया था। नेक्स्ट 9 न्यूज़ से तृप्ति की रिपोर्ट। अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें।